तो भाई जो ये माइक है ना, ये 1900 रुपये का माइक है, सोनी का। ये आपके सामने है, ये देखो ये माइक है सोनी का। और ये मैंने लिया भैया, अभी मंगाया है। इस वाले हेलमेट के अंदर लगेगा ये वाला माइक। इसके अंदर ऑलरेडी एक माइक लगा हुआ है, पर वो SJ Cam Legend 6 का है। आप देखो मेरा SJ Cam Legend 6 वो चार्ज हो रहा है, बगल में GoPro रखा हुआ है। तो अब मैं इसको इसमें लगाऊंगा। और आपको किस तरीके से हेलमेट के अंदर माइक लगाना चाहिए, मैं ऑलरेडी दोनों में माइक लगे हुए हैं, और नॉइस की प्रॉब्लम आपको बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलती होगी। चलो लगाते हैं इनको। कितना? 1910 है 1910। अब ये बाकी कैसे करोगे? चलो आप अपने शुभ हाथ से खोलो ऐसे एक बार। तो हो जाता है ना ऐसे भी? करने वाले तो कुछ भी कर दें। एक दो बार लोगों को धोखा हो चुका है ना, इसलिए डर लगता है। इसको खोलो एक बार बस हल्का। ये तो किसी काम का नहीं, इसको तो बाद में देखेंगे। मैं रख के फिर जा रहा हूँ, थोड़ी देर के बाद फोन करना, ठीक है? हाँ ठीक है भैया, ठीक। तो भाई ये जो माइक है ये सोनी का माइक है। आप देखो ये सोनी का माइक है, और ये माइक है भैया 1910 रुपये का। 1910 रुपये का माइक है। आप देखो इसमें मेरा देखो दो हेलमेट है, ये वाला हेलमेट है, इसके अंदर माइक लगा हुआ। ये देखो ये एडाप्टर इसका 1700 रुपये का है। इसके अंदर जो माइक लगा हुआ वो अलग है। 1400-1500 रुपये का हेलमेट लिया था ये वाला मैंने, ये 1900 रुपये का हेलमेट लेके आया था। इसके अंदर यही वाला माइक लगा हुआ सोनी का। अब मैं इसमें से पहले जो लगा हुआ था वो निकाल दूंगा। देखिए इसमें पैडिंग लगी होती है। अब मैं सबसे पहले ये पैडिंग हटाऊंगा इसकी। तो ये ऐसे करके इसको मैं हटा देता हूँ। इस तरीके से इसकी पैडिंग जो है हट जाएगी। ये पैडिंग निकल गई बाहर। और ये माइक है इधर। आप देखो मैंने इसको ऐसे काट रखा है, ये काट के मैंने इसको ऐसे लगाया हुआ। आप देखो ये माइक है, ये रहा माइक निकल गया। अब इसको इधर रख देते हैं। अब ये नया वाला माइक है, इसको फिट करना है। तो सबसे पहले इसके लिए ये कवर लगा हुआ है, ये कवर लगा लेते हैं हम लोग। ये कवर इसका मैं इसमें लगा देता हूँ। ये कवर लग गया है, इसके अंदर ही मैं इसको डाल देता हूँ। ये इसके अंदर ही डल जाएगा। ये इसमें फिट हो गया फिट। यहाँ पर ये टेपिंग है ही, ये टेपिंग पुरानी वाली अपनी पहले की जो है इसमें, इसी को दोबारा से इसमें टेप कर देते हैं। ये हो गया टेप। अब ये देखो माइक आपको बिल्कुल भी महसूस नहीं होगा, आपके हेलमेट के अंदर माइक है नहीं। मैंने इसके अंदर की जो फोम है वो भी थोड़ी सी निकाल दी थी। अब बताओ आपको जरा भी महसूस हो रहा है? कुछ नहीं करना है, इसको पैडिंग को अब सीधा इसमें लगा देना। ये पैडिंग है और इस तरफ लगेगा ये हमारा, ये लग गया। बस ये पैडिंग लग जाएगी और ये इसमें लग जाएगा। देखो ये पैडिंग मैं इसमें लगा रहा हूँ, इसके अंदर ये लग गई पैडिंग। और बस ये यहाँ पर ये बटन वगैरह सब लग जाएंगे और हो जाएगा क्लियर। तो आप देखो मैंने वायर सिर्फ इतना ही निकाला है जो मैं यहाँ पर इसको फिट कर सकूँ। ये मैंने यहाँ पर इसको फिट कर दिया। जब भी मुझे यूज करना होगा मैं यहाँ से इसको निकाल लूँगा, ऐसे ये निकल गया और इसको लगा दूंगा। बाकी यहाँ से मैंने वायर सिर्फ इतना ही निकाला जितनी की मुझे जरूरत है। बाकी देखो मैंने पूरा का पूरा यहाँ फोल्ड करके लगा रखा है। तो इस तरीके से आप माइक को लगा सकते हो। बाकी एक टेस्ट ड्राइव बनती है, एक टेस्ट ड्राइव करता हूँ और फिर एंड करेंगे इस वीडियो को। और ये ले लेते हैं अपना GoPro। ये SJ Cam Legend 6 से चार्ज हो रहा है। कभी कभी साइड से मैं क्लिप वगैरह ले लेता हूँ उससे भी। बाकी उसको मैं फ्रंट पे यूज कम करता हूँ थोड़ा।
अब इसका एक माउंट है, वो माउंट मैं निकाल लेता हूँ इसमें से। और ये पूरी तरीके से ओके हो गया भाई। आ रहा सामने का लुक, देखो सामने वाली जो शूटिंग हो रही है वो ये वाली है आपके सामने। बाकी भाई अब एक बार राउंड लगाते हैं। तो भाई माइक में चेक कर रहा हूँ। पहले जो आवाज़ आ रही थी वो एक कान में आ रही थी, दोनों कान में आ नहीं रही थी। तो मैं ज़्यादा बड़ी क्लिप नहीं बनाऊंगा, सिर्फ चेक करना है मेरे को। कच्छा उच्छा पहन के ऐसे निकल गया मैं। और ये खड़ी है अपनी रानी, ये देख रहे हो बंदर ने टट्टी कर दी थी, भी साफ़ करी है मैंने बंदर की टट्टी। क्या करें भाई, ऊपर से चढ़ते हैं कूद जाते हैं इसके ऊपर ही। हाय हाय मेरी रानी, हा दीवाना बना रखा भाई सब। मुझे लग रहा है यार आवाज़ ना आपको ठीक आ रही होगी। और जो अभी आप ये चैनल देख रहे हैं ना, ये शर्मा गाइड चैनल है। आपने लोकेश शर्मा और लोकेश शर्मा टैग देखा होगा, वहाँ पर तो मैं सिर्फ राइडिंग जो करता हूँ ओला उबर वगैरह में वही डालता हूँ। और ये जो चैनल है ना, यहाँ पर आपको इस तरीके की वीडियो देखने को मिलेगी, जैसे गोप्रो हो गया, ये हेलमेट वगैरह, वो माइक लिया, क्या है क्या नहीं है क्या। आप देखो इस टाइम मैंने वाइजर खोला हुआ है, अब इसका मैं वाइजर को बंद कर देता हूँ। अब इस टाइम मैंने वाइजर को बिल्कुल बंद कर दिया है। आपकी जो आवाज़ आ रही होगी वो थोड़ी गूंज रही होगी, क्योंकि डबल आवाज़ आती है। तो अब इस टाइम आपका आवाज़ इस तरीके की आ रही होगी। अब मैं हल्का सा इसको खोलूँगा, ये हल्का सा मैंने खोला है इसको सिर्फ। तो अब आवाज़ कैसी आ रही है और इन तीनों में से कौन सी आवाज़ ठीक है, और क्या आपको दोनों ही माइकों में मतलब कि दोनों कानों से सुनने को मिल रहा है कि नहीं मिल रहा। हल्का सा और खोल दिया मैंने, ये देखो ये हल्का सा, और मैं इधर से घुस जाता हूँ। तो स्पीड में जो नॉइस वगैरह वो आपको देखने को मिलेगी सीधे चैनल पे। अब मैं अगर जैसे काम वाम करूँगा ना तो उसमें देखने को मिलेगी। नॉइस उतनी ज़्यादा आ नहीं रही होगी, क्योंकि मेरी जो गाल से ना ये दबा हुआ माइक, तो नॉइस आने के चांसेस काफ़ी कम होते हैं। अगर कोई जैसे नीचे इधर ठोड़ी पे लगा लेता है ना, तो उसमें फिर भी एक बार को नॉइस आती है। बाकी भाई अब मैंने बंद कर दिया इसको, वाइजर को। इस चैनल को ना सब्सक्राइब कर लेना। बाकी अब आपको आवाज़ कैसी आ रही है और कैसी अब आती रहेगी आपको, अगर ये वाली आवाज़ ठीक है तो, क्योंकि मैं भी अभी ना बना रहा हूँ तो मुझे पता नहीं कुछ भी। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को कर देना सब्सक्राइब। अभी जूली निपट जाती। धन्यवाद।